हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नोट 30 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन की स्पीकर में से ना साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए आपके मोबाइल फोन का अगर ये ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। आपको अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को बंद करके रखना है और ये भी आपको चेक करना है अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है, और ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो आपको साइलेंट मोड से फोन को हटा के रखना है। ठीक है ना, तो देखिए दोस्तों, ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहेगी तो इनमें से आपकी जो है ना फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इन सेटिंग्स को ना तीनों को बंद करके रखना है। आपको इन सेटिंग्स को तभी यूज चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, अदरवाइज इन्हें फालतू के टाइम पे बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आपको एक काम और करना है, देखिए आपको अपने फोन के स्पीकर को है ना हल्के हाथों से साफ करना है, किसी ब्रश से या किसी एयर प्रेशर से हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको ना मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, नहीं तो ज्यादा ताकत लगाएंगे ना तो इससे आपके फोन के स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो जाएंगे, फोन का स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो इसलिए हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट करना है। देखिए फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे आपको ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।